मछली पकड़ रहा है यहाँ पर, देख लो भाई। वाह भाई वाह, पकड़ ली भाई। वाह क्या नज़ारा है। अरे भाई इसको पक्षी ने घेर दिया भाई यहाँ पर यार। बेचारा बिन रहा है यहाँ पर। अरे यार भाई उठा उठा के रख रहा है यहाँ पर भाई अपनी मछलियाँ। भाई यहाँ पर लाके धोने लगा भाई। भाई ये हो गया, ओ भाई पक गया यहाँ पर तो मछली। वाह भाई वाह।